ओडिशार विश्व प्रसिद्ध जातीय उद्यान भितरकनिकार एबे विदेशी पक्षी भीड़ बढ़ुची। भितरकनिकार मठआड़िया एवं लक्ष्मी प्रसाद अंचल में प्राय 60,000 रु अधिक पक्षी भीड़ जमाई सारी। रंग बेरंगर हजार हजार संख्यार विभिन्न प्रजातिर विदेशी पक्षी जातीय उद्यानर आभ्यंतरीण अंचल सह विभिन्न जलाशय एवं पानी जमी रहुथिबा स्थान मानकरे शीत दिने देखिबाकु मिलिथाय। विशेषकर पुराणा सात भायारे बहु संख्यक विदेशी पक्षी समागम देखिबाकु मिलिलानी। अधिक शीत और खाद्य अभाव निजकु रक्षा करबा पई पक्षी माने देशांतर होइथांती। हजार हजार किलोमीटर अतिक्रम करी आसीथांती एही विदेशी पक्षी। विदेशी पक्षी काकली रे भितरकनिका कोलाहलमय होई पड़ुछि। भितरकनिकारे जून शेष भागरु देशीय पक्षी आगमन होइथाय। माँ पक्षी माने बसारे अंडा दे छुआ फुटाइबा परे अक्टोबर शेष सुधा छुआंकु नेई फेरी जाइथांती। खाद्य संग्रह सहित वंश विस्तार करी भितरकनिका को बाछिथांती विदेशी पक्षी। तेबे भितरकनिका व्यतीत आम राज्य रे चिलिका ह्रद, अंशुपा ह्रद, हीराकुद डैम एवं महानदी अववाहिकार जलराशि रे मध्य विदेशी पक्षी समागम होइथाय। सबुठारु अधिक भीड़ चिलिका रे देखिबाकु मिले। ब्यूरो रिपोर्ट, दुरबार्ता डिजिटल लाइव। मोबाइल फोन और सांगसाथी आपण पिलाटीर पाठपढ़ा और कैरियर को प्रभावित करुछि कि आपण सेति विवृत कि तेबे आज ही आसंतु आपण चाहुथिबा मन लागी संपूर्ण आवासिक स्कूल TSC गुरुकुल गोठपाटण भुवनेश्वर।